ओ ये देख मैं क्या लेके आया हूँ आज। ओए इतना बड़ा पार्सल, इसमें क्या है? इसमें बहुत काम की चीज है, अभी दिखाता हूँ। चल जा, तू कटर लेकर आ, मैं अनबॉक्सिंग करूंगी इसकी। ये ले आया कटर, चल खोल इसको। अभी खोलती हूँ। बाहर नहीं आ रहा, हेल्प करवा देना थोड़ी। रुक मैं करता हूँ। ये देख इसमें एक और बॉक्स है, अभी इसको खोलता हूँ। ये देख ये है इसमें। वाओ, वैक्यूम क्लीनर। हाँ अभी खोलता हूँ इसको। यार ये तो हमें जोड़ना पड़ेगा। चल ठीक